इस तरह से बनाएं अल्मीफोलिया टर्रेला के पत्ते का चाय, जो खांसी जुकाम बुखार के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो पत्ते को अच्छे से धुल लेना है और इसको पत्ते को अच्छे से कूट लेना है लौंग और अजवाइन डालकर। तो पत्ते को इस तरह से अच्छे से कूट लेना है। अजवाइन और लौंग डालकर अच्छे से कूट लिए हैं। अब इसको खौलते हुए पानी में डालना है। तो चाय में अच्छे से उबाल आ गया है। अब इसमें डालना है आधा चम्मच काली मिर्च पीसी हुई। चाय को पीने से सर्दी जुकाम बुखार में बहुत ही राहत मिलता है। अब थोड़ा सा और खौल जाएगा तो इसमें डालना है 1 चम्मच चीनी। ये चाय पीने में भी बहुत स्वादिष्ट लगता है और फ़ायदेमंद भी होता है। तो मेरा चाय बनकर तैयार हो गया है। इस चाय को पीने से जोड़ों को दर्द में भी आराम मिलता है। सर्दी जुकाम बुखार में तो बहुत ही राहत मिलता है। इसके चाय को पीने से कफ भी दूर होता है। जिसको कफ हो उसको चाय बनाकर पीना चाहिए इसका, लौंग और अजवाइन डालकर। यह अल्मीफोलिया का पत्ता अगर आपके गाँव पास कहीं भी हो तो इसके पत्ते का चाय बनाकर पिएं। अगर सर्दी खांसी से परेशान है तो बहुत ही फ़ायदा करता है सर्दी खांसी बुखार में। सर्दी खांसी में तो बहुत ही फ़ायदा करता है क्योंकि यह आजमाया हुआ नुस्खा है। हमको तो जब भी सर्दी खांसी आती है तो इसका चाय बनाकर पीते हैं, बहुत फ़ायदा करता है। तो सर्दी खांसी जुकाम का यह घरेलू नुस्खा बनकर हो गया है तैयार। इस तरह से घर पे नुस्खे बनाकर पीजिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए दोस्तों। यह चाय बहुत ही फ़ायदा करता है। तो मेरा स्वास्थ्यवर्धक चाय बनकर हो गया है तैयार। यह चाय सर्दी जुकाम बुखार में बहुत ही फ़ायदा करता है।